नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक और वीडियो में। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं हमारे पैडी थ्रेशर की, जिसे आज हमने निकाला, पूरी सफाई की और ग्रीसिंग भी करेंगे। जो भी किसान भाई पैडी थ्रेशर चलाते हैं तो या खरीदने की सोच रहे हैं, उनके लिए ये वीडियो बहुत काम की होने वाली है। दोस्तों किसी भी मशीन को लंबे समय तक चलाना है तो उसकी सफाई और ग्रीसिंग बहुत ज़रूरी होती है। आज हमने सबसे पहले धूल मिट्टी साफ़ किया, ड्रम और ब्लोअर के अंदर की धान की बाकी बचे कचरे को निकाल दिया। फिर हमने वायरिंग पॉइंट, चेन और बेल्ट वाले हिस्से में ग्रीसिंग की ताकि चलने पर फ्री चले। दोस्तों किसी भी मशीन को लंबे समय तक चलाना है तो उसकी सफाई और ग्रीसिंग बहुत ज़रूरी होती है। आज हमने सबसे पहले पूरा धूल मिट्टी साफ़ किया, ड्रम और ब्लोअर के अंदर की धान की बाकी बच्चे कचरे में ग्रीसिंग किस तरह से किया है उसका फुल वीडियो हमारे चैनल पे है। आप चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करके आप फुल वीडियो देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।